दोस्तों, क्या कभी आप लोगों ने सोचा है कि हम अगर बिजली के खुले तारों को हाथ लगा दें तो हमें एक जोरदार झटका लगता है और हम पूरी तरह से घायल हो जाते हैं। लेकिन अगर एक चिड़िया या कोई पक्षी बिजली के तार पर बैठा हो तो उसे करंट नहीं लगता। आइए जानते हैं ऐसा क्यों होता है। दरअसल बिजली के चालक के भीतर इलेक्ट्रॉन्स एक जगह से दूसरी जगह पर गति करते हैं। जब भी ये इलेक्ट्रॉन्स एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो इसमें बिजली का प्रवाह होता है। पक्षी की शरीर की कोशिकाएं उत्तक अवरोध पैदा करती हैं, इसलिए उन्हें करंट नहीं लगता है। यदि जानकारी पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।